मैं आमन्दीप सिंग बॉस्टन अमेरिका से आप सब शुरोताओं को नमस्कार और आदाब सबसे पहले मैं राम नाम को जाद करते हुए एगीत प्रस्तुत करता हूँ जो मैंने पिछले कार्यकरम से प्रेड़ना लेते हुए तुरंत बाद रचा था जन सरोकार मंच और दुविंदर जी कभीयों और लेखकों के लिए बहुत अच्छा प्रेड़ना शुरोत है किसी भी कभी का कोई अपना निज्जी प्रेड़ना शुरोत तो नहीं होता बस ऐसे ही गुणी जनो और आप जैसे अच्छे शुरोताओं की अशीश मिलती रहे तो कभी के मन में प्रेड़ना की जोती जलती रहती है राम जो स्रिष्टी के कण कण में मजूद है उसे एक प्रात्ना दिल की किताब पे लिखा तिरा नाम है सुनिए मेरे राम अब मेरा यही काम है दिल की किताब पे लिखा तिरा नाम है सुनिए मेरे राम अब मेरा यही काम है दिल की किताब पे निली जील के जैसी तेरी जे आँखे है जिन में मैं रोज ही डूबता जाता हूँ निली जील के जैसी तेरी प्यारी आँखे हैं जिन में मैं रोज ही डूबता जाता हूँ दिल की किताब पे लिखा तिरा नाम है सुनिए मेरे राम अब मेरा यही काम है दिल की किताब पे मदुरस के प्याले तेरे चर्णमरत हैं जिन को मैं पी के मद होश हुआ जाता हूँ मदुरस के प्याले तेरे चर्णमरत हैं जिन को मैं पी के मद होश हुआ जाता हूँ दिल की किताब पे लिखा तिरा नाम है सुनिए मेरे राम अब मेरा यही काम है दिल की किताब पे लिखा तिरा नाम है सुनिए मेरे राम अब मेरा यही काम है मेरी अगली कवता का शीरशक है पहचान मेरी सांसों में तू है बस रही धीरे धीरे मेरी रूह के हर कत्रे में है रच रही मेरी पहचान तो सिर्फ तेरे साथ ही है एक तेरा साथ है तो हसी हर एक रात है कई सदियों से कई जन्मों से मैं अपने महबूब के दर पे बैठा रहा अंदर से आवाज आई कौन है मैं हूँ मैंने बड़े प्यार से कहा पर वो दर ना खुला मैं बहुत देर इंतजार करता रहा अंत निराश होकर मैं अन्मने मन से वापिस लौट आया कई बरस बीट गए उमर की धूप से छेरे पर जुर्ड़ियां आगी लेकिन मन मस्तिक में उजाला हो गया मैं फिर अपने महबूब के दर पे पहुंचा अंदर से फिर आवाज आई कौन है जो तू है मैंने कहा एक दम के वाड खुल गए जल्वे के तेज से मेरी आँखें चुंधिया गई मैं सिर्फ अपने महबूब के चरण कमलों को ही नहार पाया पल पल जो जिस्मों के अंधेरों में रच गए उन्हें कैसे याद करें पर्त दर पर्त रोशनी की एक लकीर फैलती है जब ख्यालों के बादलों में तब सागर की लहरों को संगीत भूल जाता है सुर्ख गुलाबी मुखडे पे फैली परेशानी की एक हलकी सी रेखा दिल को कैसे रुला देती है नीला अंधेरा जब अपनी हम नवा रोशनी के दर पे दस्तक देता है तो समंदर की लहरें उशलने लगती है आईए हम भी एक पल बस एक पल नीले अंधेरे में गुम हो जाएं और जिल्मल करती हुई जीवन मंजल की रोशनी को हाथों में पकड़ने की एक कोशिश करें अमेरिका में आज कल पत जड़ का मौसम है जब रंग बिरंगे पते पीले जर्द लाल भूरे पेड़ों से जड़ते हैं एक खूब सूरसा मनजर बनाते हैं लेकिन जब जिन्दगी में पत जड़ाती है तो वो रंगीन नहीं होती बहुत दुखदाई दर्द भरी होती है पत जड़ जिन्दगी के सूने पल सूने रास्ते पता नहीं कहां लेकर जाएंगे शायद कहीं किसी सूने मोड पर जाकर रुख जाएंगे हर पल एक बोज उठा कर जीना खाली पन का फीका जहर पीना बहार के मौसम में जड़े पत्तों की तरह जीना ये संताप जो मेरे चारों और फैल गया है खत्म होने को नहीं आ रहा है पता नहीं अभी कितनी देर और भटकना है जो तड़प मेरे अंदर रच चुकी है उसने कब शांत होना है कब मेरे अंदर कुमल फूलों को खिलना है कब बहार के मौसम ने दस्तक देनी है कब होगी आहट अभी तो कुछ भी नहीं है मैं बहुत तमन्ना से इंतजार कर रहा हूँ खयालों के अक्स में जर्द रंग भर रहा हूँ पर अभी तो मन का आंगन खाली है पत ज्ढ का मौसम है फिजावी ने यली है पत ज्ढ बिकरे मुर्जाए पते उफ जिन्दगी भी कैसे बिकर जाती है पता ही नहीं चलता, शांत जिन्दगी में कब हल चल मच जाती है रातें जब बहुत तड़ पाती है, रगों में पीड़ा बहती है पता नहीं पीड़ा भरे दिन कब खत महंगे कब रास्ते में खूबसूरत मोड आते हैं जब अजनबी और अजनबी के दर्मिया कोई दिवार नहीं रहती जिस मोड पर प्यार की जुए शीर है बहती यहां नहीं पहचान का सफर शुरू होता है प्यार के नए वादों का मौसम आता है सब कुछ कैसे बीट जाता है खूबसूरत पल कैसे पंख लगा कर उड़ जाते है अपने पीछे यादों के निशाँ छोड़ जाते है फिर वो यादें ही जीने नहीं देती हर लम्हें हर पल हैं तरपाती कुछ पल बड़े बोजल होते हैं और कुछ पल बड़े हसी होते हैं ऐसा क्यों नहीं होता हसी पल सदा क्यों नहीं रहते लेकिन समय के चक्र तो बोजल पलों में ही ठैरते हैं बोजल पल तो खत्म ही नहीं होते बोजल रातें और दिन नहीं बीटते जब आँखों में विरानी सिशा जाती है जुदाई की तड़प बहुत तड़पाती है अकेले होने का एहसास जिस्म को काट काट है खाता और हमें अंदर ही अंदर खोड़ता है जाता सब कुष नीरस सा लगता है खाली खाली सा लगता है जिन्दगी भी खाली पन में बदल जाती है जा फिर खाली पन आपके अंदर ही आ जाता है आपको पता ही नहीं चलता, सिर्फ थोड़ा सा हैसास होता है, ऐसे लगता है, कहीं कुछ तूट रहा है पर हम परवाह नहीं करते, चलते रहते हैं, तूटते रहते हैं, जब तक पूरे खाली नहीं हो जाते, खाली पन में नहीं डूब जाते अनन्त यात्रा और हम तन्हा भटकते हैं तन्हा एक उम्र अपनी पहचान ढूंडते हुए खुद से अजनबी हो जाते हैं आईए मैं आपको एक गजल सना हूँ अजब हाल अपनी जिन्दगी का भी अजब हाल है हर पल होंटों पे एक खामोश सवाल है अपनी जिन्दगी का भी अजब हाल है हर पल होंटों पे एक खामोश सवाल है जिस दिन से वो देश है छोड़ा मेरी सोचों में बस उसका ही ख्याल है रूह के दर्द का भी क्या इलाज करें उस दर्द का भी अपना ही जमाल है उस दर्द का भी अपना ही जमाल है पल जो बीट गए एक याद बन गए पल जो बीट गए एक याद बन गए ना बीते पलों का भी किस्सा कमाल है आए अंत में एक और गजल हो जाए जो आशा की जोती जलाने का तत परिया है आशा की जोती आईए निराशा की नई आशा की जोती जलाएं तारीक जिन्दगी में नई रोशनी लाएं जुलमत का तुफान थम ही जाएगा दिल में प्यार का तुफान उठाएं दिल में प्यार का तुफान उठाएं नफरत की दिवारों को गिरा कर महबत के सपनीले महल बनाएं महबत के सपनीले महल बनाएं बसा ले हर एक चहरा आँखों में बसा ले हर एक चहरा आँखों में हर किसी के लिए दिल में जगाए बनाएं सारी हदें और सरहदें जाएंगी फिर तूट सारी हदें और सरहदें जाएंगी फिर तूट आईए अपने दिल को जहांगीर बनाएं आईए अपने दिल को जहांगीर बनाएं आशा है आपको मेरी कविताई पसंद आई होगी आप सब शुरूताओं का बहुत बहुत धन्यावाद नमस्कार झाल झाल